सर्दी जुकाम खांसी और कफ की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए मैं आपके साथ 100% ठीक करने वाला नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ। हल्की सी भी खांसी हमको डरा देती है, कहीं हमको कोविड तो नहीं हो गया। थोड़ी भी खांसी जुकाम होता है तो उसको ठीक करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, जिससे कोई भी बीमारी का रूप ना ले सके। तो इसके लिए मैं लेकर आई हूँ 100% खांसी जुकाम ठीक करने वाली होममेड रेमेडी, जो आपको किचन में ही मिलेगी। यह रेमेडी 100% हेल्दी रहेगी, खांसी जुकाम को ठीक कर रखेगी, बलगम को ठीक रखेगी। इसलिए आप भी इसे बनाइए और सर्दी जुकाम से छुटकारा पाइए। हम तरह तरह की बीमारियों के बारे में सुन रहे हैं, यदि हम होममेड रेमेडी सेवन करें तो हम इन बीमारियों से बच सकते हैं। होम रेमेडी बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको कैसे बनाना है, कैसे देना है, ये मैं आपके साथ अभी शेयर करूंगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कल्पना शर्मा। अनोखा संजीवन चैनल में आप सभी का स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगते हैं तो प्लीज़ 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 वीडियो लाइक शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये हमने ली है लौंग, काली मिर्च, अदरक, सेंधा नमक, दालचीनी, हल्दी पाउडर, शहद। हल्दी पाउडर आपको घर का बनाया हुआ ही लेना है। कैसे बनाना है इसकी वीडियो भी डाल चुकी हूँ। इस वीडियो में की लिंक शेयर कर दूंगी, जिससे आप क्लिक करके देख सकते हैं। शहद भी शुद्ध शहद लेने की कोशिश करें, या फिर जो भी आपके पास अवेलेबल हो तो उसे यूज कर लें। मैं यहाँ पर ले रही हूँ 40 काली मिर्च और 10 लौंग, जो फूल वाले हैं उनको ही लेना है। 2-3 टुकड़े दालचीनी के लेने हैं। इन सबको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे स्लो फ्लेम पर। हमने इनको रोस्ट कर लिया है। लौंग हल्की हल्की बाइट हो गई हैं, जिससे कि इनका महीन पाउडर बनने में आसानी रहेगी। इस रेमेडी का सेवन बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी सेवन कर सकते हैं। सर्दी जुकाम खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। ये लिया है हमने खलबट्टा। खलबट्टे के अंदर काली मिर्च, लौंग, दालचीनी डाल देंगे और इनको कूट लेना है और महीन पाउडर तैयार करना है। बहुत ही आसानी से कूटकर ये पाउडर तैयार हो जाएगा। भुनी हुई लौंग और काली मिर्च है ना, इनका अच्छे से फाइन पाउडर बन जाएगा। आप मिक्सी के जार का भी प्रयोग कर सकते हैं। मैंने थोड़ी मात्रा में बनाया है, इसलिए मैं इसी में कूट रही हूँ। अधिक मात्रा में बनाना है तो आप मिक्सी का जार प्रयोग कर सकते हैं। आप इस होम रेमेडी को पहले से ही बनाकर रख लीजिए। जब भी आपको लगे घर में किसी को सर्दी जुकाम खांसी या गले में दर्द है तो आप इसको तुरंत होम रेमेडी दीजिए, जिससे बहुत राहत मिलेगी। बहुत अच्छा नुस्खा है। ये देखिए, मैंने ये पाउडर तैयार कर लिया है। ये पाउडर तैयार हो चुका है। आप इस पाउडर को निकालकर एयर टाइट कंटेनर में रख लें। जब भी आपको ये रेमेडी बनानी हो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बदलते मौसम के साथ सर्दी जुकाम, वायरल फीवर ये बहुत तेज़ी से बढ़ने लगते हैं। आजकल तो बहुत सारी बीमारियां फैली हुई हैं, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि इस रेमेडी का सेवन करें, ताकि आप सुरक्षित रहें और आसपास भी सुरक्षित रहें। अब मैंने अदरक ली है, इसको हल्का सा गर्म करेंगे। इसको मैंने पहले धोकर छील लिया है। अदरक से सर्दी जुकाम खांसी में बहुत ही राहत मिलती है। अब आपको अदरक को घिस लेना है। मैंने यह ग्रेटर लिया है, इससे मैं घिस रही हूँ। इस रेमेडी के लिए हमें अदरक का रस चाहिए। अब मैंने अदरक को घिस लिया है। 1 चम्मच फाइन पाउडर लिया है। इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक, जो व्रत में यूज करते हैं, डाल रही हूँ। गले को बहुत ही आराम देता है।
1 चुटकी हल्दी डाल देती हूँ, क्योंकि हल्दी एंटीबायोटिक होती है। शहद भी डाल देंगे आधा चम्मच। देखिए मैंने छलनी ली है और स्पून से दबाकर आसानी से रस निकाल रही हूँ। रस निकल चुका है। मैंने अपने घर में किसी भी को भी सर्दी जुकाम गले में दर्द होता है तो मैं इसी तरह की रेमेडी बना कर देती हूँ। इसी से सर्दी जुकाम खांसी ठीक होती है। यह अदरक का रस डाला है, 1 से 1.5 चम्मच के करीब डालना है। अब कैसे देना है ये बताती हूँ। मैं बना रही हूँ बड़े मेंबर के लिए, इसलिए 1 स्पून लेंगे फाइन पाउडर। 18 से 10 साल के बच्चे को आधा चम्मच देंगे और 10 साल से कम उम्र के बच्चे के लिए 1 चुटकी देंगे। इस तरीके से 1 चम्मच रेमेडी को डिवाइड कर लेंगे, यानी 1 चम्मच का चौथा हिस्सा देंगे छोटे बच्चे को। मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय बाय।